कर्म है कर्म ही कर्म है कर्म ही कर्म है कर्म ही कर्म صلی و سلم علی رسول الکریم اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم تمام عاشقان رسول کو آٹھویں رمضان المبارک کی بہت بہت مبارک ہو امید کرتے ہیں سب کا رمضان المبارک کا بہت اچھا گزر رہا ہوگا ہمارا بھی بہترین گزر رہا ہے اور آج ہماری کوشش ہے کہ آج علم کے والے سے بات چیت کریں گے ہمارے ساتھ علماء کرام بھی موجود ہیں سنہان مصطفیٰ کی بڑی تعداد ہمارے ساتھ آپ کو پتہ ہے موجود رہتی ہے اور انشاءاللہ ہماری اسی طرح لائیو ٹرانسمیشن کا سلسلہ جاری و ساری رہے گا ناظرین و سامعین کو ساتھ ساتھ یہ بھی بتاتے چلیں اگر آپ کے کوئی سوالات ہوں یا آپ کی کوئی نعت کے والے سے کلام کے والے سے منقبت کے والے سے کوئی بھی فرمائش ہو تو کمنٹ سیکشن میں آپ کر سکتے ہیں انشاءاللہ آپ کی فرمائش کو پورا کیا جائے گا اور اسی طرح آپ کے جو سوالات ہوں گے آج جو ہمارے ساتھ مہمان شخصیت موجود ہیں وہ آپ کے سوالات کے جواب بھی دیں گے سب سے پہلے اس پروگرام کا باقاعدہ آغاز کرنے سے پہلے میں اپنے مہمان شخصیات کا آپ کے ساتھ تعارف کرواتا چلتا ہوں سب سے پہلے میرے ساتھ موجود ہیں حضرت علامہ مولانا آل نبی اولاد علی پیر سید عظمت حسین شاہ صاحب آپ کو پروگرام میں خوش آمدید کہتے ہیں اور یہ جوائنٹ سیکرٹری ہیں مرکزی مشائخ اطاعت کونسل پاکستان کے یہ مرکزی جوائنٹ سیکرٹری ہیں بہت بہت شکریہ جی اس کے علاوہ ہمارے ساتھ موجود ہیں عظیم مدعی حبیب جناب ملک فیاض صاحب آپ کو بھی پروگرام میں خوش آمدید کہتے ہیں اور اس کے علاوہ ہمارے ساتھ موجود ہیں ذیشان گل مصطفی آپ کو پروگرام میں خوش آمدید کہتے ہیں ناظرین و سامعین کیونکہ رمضان مبارک بڑی تیزی کے ساتھ گزرتا جا رہا ہے اور آج ہم جس ٹاپک پر گفتگو کرنے جا رہے ہیں وہ ہے علم کہ علم حاصل کرنا کیوں ضروری ہے تو ہمارے ساتھ موجود ہیں پیر سید عظمت حسین شاہ ان کی طرف چلتے ہیں کچھ گفتگو کرتے ہیں پھر اس کے بعد انشاءاللہ نعتیہ کلام بھی سنتے ہیں جی السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اچھا شاہ صاحب رمضان مبارک آپ کا ٹھیک گزر رہا ہے الحمدللہ اللہ کا کرم ہے سب سے پہلے میں آپ کا اور آپ کی پوری ٹیم کا شمال نیوز کا شکریہ ادا کرتا ہوں اور اسٹوڈیو میں جتنے بھی کام کر رہے ہیں سب کا شاہ صاحب یہ آپ کی محبت ہے اللہ آپ کو خوش رکھے آپ کیونکہ شاہ صاحب بیسیکلی یہ تو اسلام آباد میں خطیب ہیں اور اس کے علاوہ منسیرہ سائٹ سے ان کا تعلق ہے ان کی یہ محبت تھی کہ یہ اپنی مصروفیت میں سے کیونکہ رمضان المبارک میں وقت نکالنا تو ویسے ہی بڑا مشکل ہوتا ہے ہمیں آپ نے وقت دیا جزاک اللہ بہت شکریہ اچھا شاہ صاحب آج جو ہماری گفتگو ہو رہی ہے وہ علم کے حوالے سے ہو رہی ہے علم حاصل کرنا کیوں فرض قرار دیا گیا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں ارشاد فرماتا ہے فاسألوا اہل ذکر ان کم تم لا تعلمون ماشاءاللہ سبحان بس اہل ذکر سے سوال کرو اگر تمہیں کسی چیز کا علم نہ ہو حقیقت نہ ہو بے شک علم حاصل کرنا یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد گرامی ہے کہ ہر مرد اور عورت پر علم حاصل کرنا فرض قرار دیا گیا فرض قرار دیا گیا اور آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تمام علوم کا مجموعہ قرآن مجید ہے بے شک آقا کریم نے ارشاد فرمایا حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کے راوی ہیں آقا کریم فرماتے ہیں خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ تم میں سے بہترین وہ شخص ہے جو قرآن کا علم سیکھے اور دوسروں کو سکھائے واہ سبحان تو اس لیے علم ضروری ہے کیونکہ علم روشنی آتا ہے جہالت اندھیرا ہے بے شک بے شک اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اور اللہ پاک نے ہمیں یہ تعلیمات دی ہے کہ علم سیکھنا ہے اور اس پہ عمل کرنا ہے بے شک بے شک علم یہ فرض قرار دیے گئے ہیں تو کیونکہ جو بھی آپ کام کرتے ہیں اس کا آپ کو طریقہ کار آنا چاہیے اگر کوئی تجارت کرتا ہے تو تجارت کو اس کو پتہ ہونا چاہیے اصل میں ہمارے معاشرے میں دیکھا جاتا ہے کہ خواتین بیچاریاں ان کو علم سے محروم کیا جاتا ہے خواتین کیونکہ دیہاتوں میں اس طرح کالجز یونیورسٹیاں تو ہوتی نہیں ہیں اور ہائر سیکنڈری اسکولوں کی بات کریں وہ بھی کم تعداد میں ہوتے ہیں تو لوگوں کو پہلے تو ایڈمیشن ملنا ہی مشکل ہوتے ہیں اس کے باوجود پھر خواتین علم نہیں سیکھ پاتی تو اسی والے سے میں بات کو اگر آگے بڑھاؤں تو جب کسی سے نکاح بھی کوئی کرنا چاہے تو اس میں کن چیزوں کا ذکر ہے خاص کر دین کے حوالے سے ذکر ملتا ہے
उसमें एक तो नेक सूरत, नेक सीरत और मार्फत इलाहिया का जानने वाली, उसके लिए नकाह में ये चीज़ें देखी जाती हैं कि इसकी सीरत कैसी है, इसने कुरान पढ़ा है, इसने असब नसब देखा जाता है, असब नसब देखा जाता है, तो साथ साथ उसकी सीरत भी देखी जाती है और इल्म भी देखा जाता है। और अल्हम्दुलिल्लाह मैंने अपना भाई देखा है कि माशरे में और पाकिस्तान की सोसाइटी में कि इल्म की इतनी इज्जत है, इतना एहतराम है बेशक कि जहाँ आप अपने यहाँ जिला एबटाबाद में देख लें कि कोई बच्ची कुरान के साथ उसका ताल्लुक है, कुरान पढ़ती है, आपसे आपसा है, आलमा है, तो बेशक उसकी कितनी डिमांड है, उसकी कितनी इज्जत है। बेशक ये सारी इज्जत मैं समझता हूँ, मैं कह रहा हूँ कि वो ये इल्म की वजह से है। बेशक अब माशरे में हमारी ख्वातीन बिलखसूस देहात का आपने जिक्र किया, बिल्कुल ऐसे मैंने 2006 में PTV पे मैंने प्रोग्राम किया था इस्लामाबाद से, तो वहाँ पे मैंने यही दावत फिक्र दी थी कि इल्म हासिल करना चाहिए और हर एक जिस तरह मर्द इल्म हासिल करती इसी तरह ख्वातीन को भी इस हासिल करना जरूरी है। देखिए इसकी बुनियाद आकर ही सलातो सलाम की ज़ात गिरामी है कि सहाबे के बारे रिदवानुल्लाह अलैहिम अजमाइन जो कि सवाए मौला कायनात हज़रत अली करमुल्लाह जिल करीम के आप 8 साल की उम्र में यानी कि आपने ऐलान किया और नबुव्वत जब आकारी सलातो सलाम ने नबुव्वत का पैगाम दिया, एक बच्चों में से ये शामिल थे, उसमें से जितने उसके बाद जितने सहाबे किराम इस्लाम लेकर आए, तो किसी की उम्र 30 साल है, किसी की 25 साल है, किसी की 40 साल है, किसी की 50 साल है, किसी की 60 साल है, लेकिन उन्होंने इस्लाम कबूल करके इल्म हासिल किए। सबसे बड़ी पते की बात है कि इस्लाम कबूल करके फिर उन्होंने इल्म हासिल किया और फिर इल्म हासिल करके उसको आगे फैलाया है। एक हदीस शरीफ में पढ़ रहा था कि एक सहाबी रसूल हैं, उसका वक्त बड़ा कलील हो था ठीक है दुनिया से जाने, क्योंकि नबी अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने यह अता फरमाया है, इल्म अता फरमाया दिया था कि आका करीम ने फरमाया कि आपका वक्त बहुत कलील है, आपका वक्त बहुत कलील है, तो ऐसा अमल कर लो कि जिसकी वजह से तुम्हारी बख्शिश और मगफरत का जरिया बन जाए। क्या बात। शाह साहब आज मैं एक हदीस पढ़ रहा था, उसमें ये मैंने जिक्र देखा कि अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला अन्हु से रवायत है कि जब भी कोई शख्स इल्म हासिल करने के लिए निकल पड़ता है, बहुत सारी रवायात है लेकिन साथ साथ इंशाल्लाह लेकर चलेंगे, जब कोई भी बंदा, कोई भी बच्चा, कोई भी बच्ची इल्म हासिल करने के लिए घर से निकले, उसके लिए जन्नत के रास्ते को आसान कर दिया जाता है। बेशक ऐसे ही, और हदीस शरीफ में ये भी आता है कि आका करीम ने फरमाया कि जब बच्चा तालिब इल्म दीन हासिल करने के लिए घर से निकलता है, इल्म हासिल करने के लिए निकलता है, अल्लाह ताला फरिश्तों से हुक्म फरमाते हैं, फरिश्तों जमीन पर चले जाओ, आसमान को छोड़ दो और जाकर इसके पाओं के नीचे अपने पर बिछा लो। वाह क्या बात। ये वहां से चल, मैं हदीस मुकम्मल कर रहा हूँ, आका करीम ने फरमाया कि तेरा वक्त कलील है, ऐसा अमल ना बताऊ कि उसमें तेरी बख्शिश होगी। क्या बात। तो सहाबी ने अर्ज की, या रसूल सल्लम फरमा दीजिए, आका करीम ने फरमाया फिर ये चंद घड़ियां हैं, उन घड़ियों में इल्म सीखना शुरू कर लो। वाह क्या बात। और यही तुम्हारी बख्शिश और मगफरत का जरिया बन। बेशक बेशक। अब खुद अंदाजा लगाएं कि हमारे पास कितनी बड़ी कितना बड़ा वक्त है, कितनी बड़ी जिंदगी होती है, हम गफलत का शिकार होते हैं। कई दोस्तों को देखते हैं कि वो इल्म के करीब नहीं आते, चाहे वो इल्म असरिया हो या इल्म दीनिया हो, बेशक वो दोनों से दूर होते हैं। और अल्लाह का शुक्र है कि हम पाकिस्तान हैं और पाकिस्तान आज़ाद मुल्क है और इस्लाम का किला है, और इसमें जहाँ इल्म असरिया पढ़ाया जाता है वहाँ भी दीनी अलूम को लाजमी करार दिया, जिस तरह इस्लामियात लाजमी है, अरबी लाजमी है, इस तरह का कुरान का तर्जुमा लाजमी है, तो जो मुसलमान यानी स्कूल कॉलेज पढ़ता है उसको भी अल्लाह का कर्म है, वो अपना दीन का इल्म आ जाता है। माशाल्लाह जी, मसा मैं आपकी बात को आगे बढ़ाता हूँ, इस तरह है मेडिकल फील्ड भी है, तो अक्सर डॉक्टर हजरात जो कि मेडिकल फील्ड पढ़े होते हैं, आज मैंने एक पोस्ट देखी तो मेरे जहन में वो बात आ गई कि कहते हैं कि मेडिकल फील्ड में भी एक इस्लामियात की किताब है, वो डॉक्टरों ने वो पढ़ रखी है लेकिन उसको उस अंदाज में नहीं पढ़ सके जिस अंदाज में उनको पढ़ना चाहिए था। बात इस तरह है
ये हमारे जो डॉक्टर हजरात होते हैं अक्सर, सबका नहीं मैं नाम लेता, मुझे नाम कभी नहीं पता, लेकिन अक्सरियत इस तरह होते हैं कि वो मजहब की तरफ जाते हैं और कहते हैं कि फार्मास्यूटिकल कंपनियां जिस तरह काम कर रही होती हैं मार्केट्स में, तो वो जब उनके पास जाते हैं तो वो कहते हैं हमें उम्रा करवा दे। वो इस तरह इस्लामियात उन्होंने पढ़ी होती है, लेकिन ये है कि ये जो आप उम्रा करें या कुछ भी करें वो रिश्वत के तौर पर नहीं होना चाहिए, इसलिए कहते हैं कि इल्म हासिल करना हर मुसलमान पर फ़र्ज़ है, हर मर्द औरत पर फ़र्ज़ है, इसमें कोई मजहब भी कैद नहीं है। इंशाल्लाह अभी कलाम एक सुनते हैं, फिर आपकी तरफ आते हैं। मलिक फ़याज़ साहब खूबसूरत कलाम सुनते हैं, इंशाल्लाह फिर आगे गुफ्तगू को मज़ीद बढ़ाते हैं। सल्लल्लाहु अलैहि का या रसूल वसल्लम अलैका या हबीब शनासी की शुरुआत मदीने में हुई। खुद शनासी की शुरुआत मदीने में हुई। मुझसे मेरी भी मुलाकात मदीने में हुई। मुझसे मेरी भी मुलाकात मदीने में हुई। हम तकल्लुफ से जो मक्के में न कर पाए थे, हम तकल्लुफ से जो मक्के ना कह पाए थे, फिर तसल्ली से वही बात मदीने में हुई। फिर तसल्ली से वही बात मदीने में हुई। मुझसे मेरी भी मुलाकात मदीने में हुई। चोर के शहर क्यों जाता है नवासा तेरा, चोर के शहर क्यों जाता नवासा तेरा। या नबी ऐसी भी क्या बात मदीने में हुई। या नबी ऐसी भी क्या बात मदीने में हुई। माशाल्लाह
साते बाद में आलम को मिली पहल पहल, साते बाद में आलम को मिली पहल पहल, दिल मदीने में हुआ रात मदीने में हुई, दिल मदीने में हुआ रात मदीने में हुई, मुझसे मेरी भी मुलाकात मदीने में हुई, चोर के शहर क्यों जाता है नवासा तेरा, चोर के शहर क्यों जाता से भी क्या बात मदीने में हुई, या नबी से भी क्या बात मदीने में हुई, मुझसे मेरी भी मुलाकात मदीने में हुई, खुद शनासी किस रूहात मदीने में हुई, मुझसे मेरी भी मुलाकात मदीने में हुई, फ़याज़ साहब बरगाह रिसालत इमाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में और मदीने तैयबा में खूबसूरत हाज़िरी अपनी पेश फरमा रहे थे, अल्लाह इनकी आवाज़ में मज़ीद बरकतें अता फरमाए। शाह साहब, मैं फिर आपकी तरफ आता हूँ और मैंने आज काफ़ी सारी हदीसें देखी इल्म के हवाले से, तो उसमें एक हदीस मैंने जब पढ़ी तो मेरा दिल मचल पड़ा, क्योंकि हम तो इल्म की तलब में हर वक्त रहते हैं और हमारी ये ख्वाहिश भी होती है कि उसके वाले से मैं बात करूँ, क्योंकि उलमा की महफिल में हम रोज़ाना ही बैठते हैं, उस वाले से बातचीत में ज़रूर करूँगा। लेकिन उससे कबल जो हदीस मैंने पढ़ी, जाबिर बिन अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, अब्दुल्ला बिन अनीस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की जानिब फ़कत एक हदीस मुबारक के लिए, सिर्फ एक हदीस मुबारक के लिए एक महीना उनके पीछे चलते रहे, मैं उन तक पहुंचते रहे और जाकर उन्होंने फिर वो एक हदीस सीखी, फकत एक हदीस के लिए। और इसी तरह इल्म के वाले से अगर हम बातचीत करते चले तो सारी रात एक बंदा तहज्जुद पढ़ता रहे, नवाफिल पढ़ता रहे, पूरी रात क़याम कर ले, पूरी रात तिलावत कर ले और चंद लम्हे उलमाए कराम की मजलिस में बैठना, ये फजीलत की हामिल होती है। उलमाए कराम अगर वो सारी रात वैसे भी गुजार दें, इबादत भी ना करें, लोग कहते हैं कि मौलवी ये नहीं करता, मौलवी को हमने तिलावत करते नहीं देखा, मैं उलमा की बात कर रहा हूँ, जो पढ़े लिखे लोग हैं, जो अहले इल्म लोग हैं उनकी बात कर रहा हूँ, जो इस तरह के लोग होते हैं वो पूरी रात अगर वैसे भी गुजार दें, सोकर भी गुजार देना बेशक,
तो ये बड़ा मकाम है उलमाए कराम का, तो इस चीज को समझने की जरूरत है। और आता हूँ मैं आपकी तरफ लामा साहब, आप इस चीज को जरा डिस्कस करें कि जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद नहीं हुई थी, उससे पहले जहालत थी, तो फिर खवातीन के साथ लोग क्या किया करते जब कोई किसी के बच्ची पैदा हो जाती, तो ये अल्लाह इल्म अकबर। का कि उनके साथ बड़ा गहरा ताल्लुक जी होता रहता। बिल्कुल आपकी बात काबिले तवज्जो है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आने से कबल दौरे जाहिलियत में जब भी जहाँ कहीं किसी की बच्ची पैदा होती तो पैदा होती ही जिंदा उसको दफन कर दिया दफन जाता था। कर दिया जाता। और इतनी जहालत थी। मैं गुज़श्ता जुमे पे सीदे पाक मखदूमे कायनात सैदा तय्यबा ताहरा आलिमा जकिया मुज़किया आबिदा हज़रत खातून जन्नत हज़रत फ़ातिमतु ज़हरा सलामुल्लाहि अलैहि कसीरन आपकी शान में मैंने जुमे पे खिताब के दौरान मैंने ये बात की थी कि ये आपकी यानी आका अलैहिस्सलाम की आमद और फिर आपकी तख्लीक के सदके अल्लाह ताला ने औरत को मकाम अता आए फरमाया, हाय हाय, औरत को इससे बच्चियों कबल पहले कोई पूछता ही नहीं कोई था। पूछता ही नहीं था। हालांकि वो कहते हैं कि वो अगर उसके यहाँ किसी के यहाँ बच्चा पैदा होता तो उसके पास कोई खाना देने के लिए नहीं जाता, दूर से अल्लाह सिर्फ फेंक अकबर, दिया जाता दूर है, से उसको जलील की फेंक। जाती है। अल्लाह अकबर। देखें आका अलैहिस्सलाम ने किस तरह औरत को इज्जत दी, बेशक किस तरह बच्चियों की इज्जत दी। बेशक बेशक कि आका अलैहिस्सलाम की आमद के साथ साथ ये जहालत खत्म होगी और फिर प्रैक्टिकल के तौर पर आका अलैहिस्सलाम ने अपनी बेटी से वो मोहब्बत की, वो एहतराम किया कि दुनिया शश्ता रहेगी, बेशक दुनिया हैरान रहेगी कि जब नबी अलैहिस्सलाम तशरीफ लेकर आते हजरत सीधे कायनात आए सीधा हाय, पाक के घर में, वाह वाह आका वाह, अलैहिस्सलाम अपनी मसनद से खड़े होते और खड़े होकर सीधा पाक की पेशानी चूमते और फिर अपनी मजलिस पे बैठा देते। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, और बेशक जिस नबी की एहतराम में इज्जत में पूरी कायनात अदब के साथ खड़ी हो, आए हाय अंबियाए किराम अपना इमामुल मेराज अंबिया, के मौका पर अक्सा मस्जिद में आए हाय, इंतजार में खड़े हों, वाह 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 वाह, क्या बात इस्तकबाल क्या में बात, खड़े हों, अरे वो नबी जिस सईदा पाक के इस्तकबाल में खड़े हों, तो फिर उस सईदा पाक की इज्जत व आए हाय, क्या मर्तबे मकाम का है, क्या हाल हो क्या सकता है। बात, बेशक और ये आप सीधे पाक के सदके अल्लाह ताला ने बच्चियों को वो इज्जत अता की। और आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जिस घर में बच्ची पैदा होती है अल्लाह की रहमतें वहां नाजिल होना शुरू हो जाती, बेशक और जो बच्ची की परवरिश सही तरीके से करता है, बच्ची की तालीम और तरबियत सही तरीके से करता है, बेशक अल्लाह के नबी ने फरमाया उसके लिए उसका ठिकाना जन्नत में अता कर देता हूं, बेशक बेशक उसके लिए खुशखबरी है कि वो जन्नती है। बेशक इसलिए औरतों के लिए अल्लाह के नबी की आमद और सीधे पाक की आमद और सीधे पाक की तालीम औरतों के लिए मॉडल है। बेशक और ये पूरी जिंदगी मैं ख्वातीन से कहूंगा, पूरी जिंदगी इनका एहसान आप खत्म नहीं कर सकती कि जिस तरह आका अलैहिस्सलाम का और सीधे पाक का उम्मत मुसलमा की बच्चियों और बच्चियों के लिए ख्वातीन के लिए उनका जो एहसान है कि बेशक उन्होंने किस तरह इज्जत अता की है। बेशक कोई शक की गुंजाइश ही नहीं है। अच्छा शाह साहब, इस बात को मैं आगे मजीद बताने की कोशिश करता हूँ कि सईदे कायनात की जहाँ पर आपने बात की, आप देखें उन्होंने तो प्रैक्टिकल करके बताया कि कुरान किस चीज़ का नाम है, कुरान की तालीमात क्या है, अमल करके दिखाया अमल उन्होंने। करके बताया। तो हमारी जिन बच्चियों की जब शादियां होती हैं तो उनके यहाँ रुख्सती के वक्त कुरान तो ज़रूर दिया जाता है, जी जी बिल्कुल। लेकिन उनकी ज़िंदगी में इस तरह कुरान की अगर तालीमात आ जाए तो उसमें ये तो नूर नाला नूर है। और मैं यही कहूंगा आयुष्मान न्यूज़ चैनल के इस प्रोग्राम से ये मैसेज दूंगा कि जो लोग अपनी बच्चियों को दीनी तालीमात से दूर रखते हैं या गफलत का शिकार होते हैं, मैं जोड़ उनसे यही गुजारिश करूंगा कि अपना टूटा हुआ ताल्लुक कुरान के साथ अपनी बच्चियों का जोड़ दें। और जो बच्ची मैंने इब्तदा ने अर्ज किया था, अल्हम्दुलिल्लाह मेरा मदरसा सैयदा फातिमा ज़ियाउल बनात वाह वाह, कोट के सादात कॉलोनी में खानकाह तिरमिजिया पर अल्हम्दुलिल्लाह एक साल से वहाँ जारी और सारी है। और मैंने इब्तदा अपने घर से की और वहाँ पूरा मोहल्ला और पूरी वहाँ की जो गांव है और वहाँ से आकर तकरीबन 50 से 60 के लगभग बच्चियाँ और बच्चे कुरानी तालीमात हासिल कर रही हैं। बेशक और माशाल्लाह फ्री सुभान अल्लाह, कास्ट मैंने वहाँ पे अल्हम्दुलिल्लाह वहाँ पे मैंने इदारा कायम की है।
और मैं यही गुजारिश करूंगा कि हमारे मोहब्बत वाले अहले सुन्नत के जहां कहीं भी दीनी मदारस हैं उनमें अपनी बच्चियों को बापर्दा माहौल में भेजें और उन्हें तरगीब दिलाएं वो कुरान की तालीम हासिल करें, कुरान का तर्जुमा हासिल करें। और जिसके पास इल्म आ जाता है, जिस बच्ची के पास इल्म होता है, यकीन जाने वो घर में, वो सूफिया फरमाते हैं वैद रहमान भाई के, सूफिया फरमाते हैं दो जगह पे बंदे को सुकून बड़ा मिलता है, और उसमें सूफिया के पास जाए, वो कह रहे हैं दुआ किया करें सूफिया से, ये दुआ मांगा करें कि जी दो चीज़ें मिल जाएं तो ज़िंदगी में सुकून होता है, एक अच्छी बीवी मिल जाए और दूसरा अच्छा पड़ोस मिल जाए। ये सूफिया की तालीमात बता रहे हैं। अच्छी बीवी को दुनिया की जन्नत भी कहा गया है। हाँ जी, दुनिया की जन्नत भी कहा गया है। तो इसलिए मैं समझता हूँ कि दुनिया की जन्नत के साथ साथ आखिरत की भी जन्नत है, आखिरत की भी जन्नत है। और इसलिए मैं तमाम ख्वातीन से गुजारिश करूंगा कि दीनी असरी तालीम के साथ साथ कॉलेज पढ़ें, यूनिवर्सिटियाँ पढ़ें, मैं उससे इनकारी नहीं हूँ, लेकिन जब तक कुरान नहीं पढ़ेंगी, कुरान अहदीस नहीं पढ़ेंगी, जब तक कुरान का तर्जुमा तफसीर नहीं पढ़ेंगी, उस वक्त तक तुम्हें इल्म फ़ायदा नहीं देगा। फ़ायदा तभी देगा जब तुम कुरान के साथ जुड़े रहोगे। और नबी अलैहिस्सलाम के इरशाद गिरामी है कि क्योंकि ये ख्वातीन की बात आई कि आका करीम ने फरमाया कि ख्वातीन की जीनत क्या है, आए हाय, ख्वातीन की जीनत पर्दा है, उसकी चारदीवारी है, उसकी चारदीवारी है, और मर्द की जीनत उसकी दाढ़ी है। वाह सुभान अल्लाह। आगे चलते हैं जी। कुछ लोग हमारे साथ सोशल मीडिया फेसबुक के प्लेटफॉर्म पर भी शामिल हो चुके हैं। कुछ कमेंट शामिल करते हैं, फिर इंशाल्लाह ज़ीशान गुल मुस्तफाई साहब से खूबसूरत कलाम सुनते हैं। और नाज़रीन और सामईन, आपको साथ साथ ये भी बताते चले, हमारी जो लाइव ट्रांसमिशन है आप इसमें अपने सवालात भी कर सकते हैं, इसके अलावा अगर आपकी कोई फरमाइश हो वो फरमाइश भी आप कर सकते हैं, चाहे वो कलाम के वाले से हो, मनकबत के वाले से हो, दीगर। तो इसी तरह मोहम्मद अबू बकर सुलेमानी हमारे साथ मौजूद हैं, कह रहे हैं माशाल्लाह जी, जजाकल्लाह, बहुत बहुत शुक्रिया। हनीफ अवान साहब हमारे साथ मौजूद हैं, आपको खुश आमदीद भी कहते हैं अपने प्रोग्राम में, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आप हमारे साथ मौजूद हैं। इसके अलावा मोहम्मद अली हमारे साथ मौजूद हैं, कह रहे हैं माशाल्लाह मोहम्मद अली भाई, जजाकल्लाह, बहुत बहुत शुक्रिया। हमारा उल्फत हमारे साथ मौजूद है, माशाल्लाह के रहीम, जजाकल्लाह जी, बहुत बहुत शुक्रिया, सलामत रहें। और इसी तरह साकी जदून साहब हमारे साथ मौजूद है, माशाल्लाह कह रहे हैं, जजाकल्लाह, बहुत बहुत शुक्रिया। तो हाँ, फिजान अहमद भी हमारे साथ मौजूद हैं जी, वो भी हमारे साथ प्रोग्राम देख रहे हैं, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। अच्छा, ये शारजा से हमारे साथ मौजूद हैं जी, माशाल्लाह आपको सलामत रखे, इतने दूर से आप हमारे साथ मौजूद हैं। असल में हमारी ये जो लाइव ट्रांसमिशन होती है इसका मकसद ही ये होता है कि अल्लाह और अल्लाह के रसूल के साथ लोगों को जोड़ा जाए, हकीकी मानों में रजू करवाया जाए, ताकि आपको पता लगे इस्लामी तालीमात क्या हैं। लेकिन इस वक्त सुनते हैं एक कलाम और इंशाल्लाह फिर गुफ्तगू को मजीद आगे बढ़ाते हैं। मोहतरम ज़ीशान गुल मुस्तफाई साहब जी, माशाल्लाह। सल्लल्लाहु अलैका या माशाल्लाह या फरसूदा जा पारा जेहिजरा या रसूल अल्लाह, दिलम दिलम पजमुर्दा वारा जेसिया या रसूल दिलम पज मुर्दा वारा, दिलम पज मुर्दा वारा।
رسول اللہ اس کا ترجمہ سمات ماشاءاللہ ہے میری جان تن پارا پارا یا رسول اللہ ذکر دا خیش حیرانم سیا شد روز سیانم کیا بات کیا بات ذکر دا خیش حیرانم سیا شد روز سیانم پشیمانم پشیمانم پشیمان یا رسول اللہ پشیمانم پشیمانم پشیمان یا رسول اللہ میرا منہ ہو گیا کالا گناہ دی سیائی نال میرا منہ ہو گیا کالا گناہ دی سیائی نال نہ کیوں کی نکارا یا رسول اللہ نہ کیونکہ تیتے پچھتا نکارا یا رسول اللہ دلم پج مردہ وارا زیسیاں سماعت کریں چوبا لو شفا تیرا کشائی بر گناگارا چوبا لو شفا تیرا کشائی بر گناگارا مکن مکن محروم جا میرا درا یا رسول اللہ مکن محروم جا میرا درا یا رسول اللہ گناگارا دیکھو لے جس گڑی بخشش دا دروازہ گناگارا دے جس دم کھولے بخشش دا دروازہ نہ پلی اس گڑی جامی وچارا یا رسول اللہ نہ پلی
हम फरसूदा जान पारा दे हिजरा या रसूल अल्लाह दिलम पज मुर्दा आवारा देसिया या रसूल फाइज साहब बहुत ही खूबसूरत कलाम पढ़ रहे थे। नजर में सामीन क्योंकि प्रोग्राम के वक्त भी हमने साथ साथ मद्देनजर रखना होता है, साथ साथ हम इफ्तार के वाले से भी अगर हम बात करते चले, रमजान मुबारक का महीना है और बहुत सारे लोग इफ्तारियां करवा रहे हैं, कई लोग अपने घरों के पड़ोस में भी एक दूसरे के साथ बड़ा तावन करते हुए दिखाई देते हैं, लेकिन जो काम जो कर रहा हो क्रेडिट उसी को मिलना चाहिए। इस हवाले से एक बात करना मैं जरूरी समझता हूँ कि इफ्तार के अंदर अल्लाह का करम है, अल्लाह का फजल है, बड़े बड़े लोग इस तरह के मौजूद हैं, सिर्फ इफ्तार में नहीं बल्कि पूरी कायनात के अंदर ऐसे लोग मौजूद होते हैं जो जो कि खिदमत खल्क रखने का जज्बा रखते हैं। इसी तरह एबटाबाद के अंदर 16 देश हजारा की जानब से तकरीबन 1200 से ज्यादा लोगों की रोजाना की बुनियाद पर अफतारी का सिलसिला किया जाता है। डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन और तहसील म्यूनसिपल एडमिनिस्ट्रेशन की जानब से यह दावा किया गया था कि ये दस्तखानों की तरफ से, लेकिन जब हमने इस बात की तहकीक की तो पता लगा वो सारे का सारा निज़ाम 16 देश हजारा वाले कर रहे हैं जिस पर वो खराज तहसीन के मुस्तहिक हैं। और एक चीज़ ये है कि अक्सर लोगों के जहन में ये सवालात आते हैं, हमारी कोशिश है ताकि लोगों की इसलाह हो सके, वो बात ये है कि लोग अक्सर कहते हैं कि किसी का फोटो ना लगाएं, इस तरह लोगों की तजलील होती है, तो हम ये पैगाम देना चाह रहे हैं। 16 10 हज़ार वालों के साथ ही मेरी इस पर बातचीत हुई, वो कहने लगे कि हमारा एक खास मकसद है, अगर हम वीडियो लगाते हैं किसी का फोटो तो उस तरह क्लियर नहीं होता, लेकिन इसका मकसद ये है कि हम ये जो इफ्तारी करवाते हैं और लोग भी आकर यहाँ पर इफ्तारी करें, कोई यहाँ पर गरीबों के लिए, यतीमों के लिए या किसी खास तबके के लिए यहाँ पर नहीं है, हर खास आम के लिए मुसाफिर है वो भी आकर इफ्तार कर सकते हैं, जितने लोग हैं बड़े बड़े अमीर लोग आकर भी इफ्तार करें तो वो सवाब की नीयत से वो सारा काम कर रहे होते हैं जिस पर उनको हम खराज तहसीन पेश करते हैं। और जी और अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का बड़ा करम है, बड़ी दुनिया हमें इस वक्त देख रही है। मोहम्मद एजाज साहब हमारे साथ मौजूद हैं और कह रहे हैं गुड गोइंग, अच्छा जा रहे हैं, बहुत शुक्रिया। हनीफ अवान कह रहे हैं माशाल्लाह जी, जजाकल्ला, बहुत शुक्रिया। और ईशा रानी हमारे साथ मौजूद हैं, कह रही हैं माशाल्लाह जजाकल्ला जी, बहुत बहुत शुक्रिया। अगर आप कोई मनकबत सुनना चाहें, नाच सुनना चाहें, कलाम सुनना चाहें तो इंशाल्लाह आपकी फरमाइश को भी पूरा किया जाएगा। और साथ ही साथ हम अपने नाज़रीन सामईन को बताएं कि ये जितने भी ईशा साहब हमारा प्रोग्राम हो रहा है, अल्हम्दुलिल्लाह सरदार तौकीर साहब, बशारत भाई हमारे जो प्रोग्राम के प्रोड्यूसर हैं वो सरदार तौकीर साहब हैं, उनकी मैं समझता हूँ ये बहुत बड़ी काविश है कि इफ्तार के अंदर इतना बड़ा प्रोग्राम करना, लाइव स्ट्रीमिंग मौजूद है और एचडी क्वालिटी में हम उलमाए कराम को रोजाना साथ लेते हैं, सनहान मुस्तफ़ा की एक बड़ी तादाद हमारे साथ मौजूद होती है जो कि यहाँ पर हम प्रोग्राम रोजाना करते हैं। और इंशाल्लाह उम्मीद है पूरा रमज़ान इसी तरह हमारे प्रोग्राम जारी रहेंगे। और सनहान मुस्तफ़ा जितने लोग हमें देख रहे हैं, खासकर इफ्तार के जो लोग हों वो नतख्वा हों या इसी तरह उलमाए कराम हों, हमारे प्रोग्राम में शामिल होना चाहते हों, स्क्रीन पर दिए हुए नंबर पर भी आप रब्ता कर सकते हैं, हम बनाएंगे आपको अपने प्रोग्राम का हिस्सा और करेंगे दीन की बातें इंशाल्लाह। तो जी तो फिर एक तो मैं एक मरतबा मैं शाह साहब की तरफ चलता हूँ। शाह साहब, हजरत अनस बिन मालिक रजी अल्लाह तआला से एक रवायत मिलती है कि मन खराजा फी तलब इल्म काना हुआ सबीलल्लाह हत्ता यर्जे, कहा कि कोई भी शख्स जब इल्म हासिल करने के लिए घर से बाहर निकलता है वो अल्लाह की राह में है। आज लोग कहते हैं ना कि फलान जंग लड़ रहा है तो वो अल्लाह की राह में है, तो वो अल्लाह की राह में, दीन की तबलीग पर गए तो वो अल्लाह की राह में, लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहदीस हमारी रहनुमाई करती हुई दिखाई देती हैं, कहा कि जब तक कोई भी बंदा इल्म हासिल करने के लिए अपने घर से निकले, जब तक वो बाहर है लौट ना आए, वो अल्लाह की राह में है। और इस हदीस की जो आगे पूरा इसका मफहूम बनता है वो मफहूम यह है कि अगर उसको इस दौरान मौत भी आ जाए तो वो वैसे नहीं मरेगा, अल्लाह उसको शहादत का रुतबा अता फरमाएगा। ये बहुत बड़ा मकाम है और वैसे भी हमें कोशिश करनी चाहिए कि इल्म हासिल करने के लिए हम बाहर निकले और अपनी औलादों को, खासकर जिस तरह शाह साहब ने बात की खवातीन के हवाले से, तो आप लोगों से मेरा ये पैगाम है अपनी बच्चियों को इतना मैं समझता हूँ क्वालिफाइड बना लें, पढ़ा लिखा हुआ कर लें, ताकि क्योंकि वो बच्ची सिर्फ एक बच्ची नहीं होती, मैं समझता हूँ कि वो पूरा माशरा होती है, क्योंकि उसके फिर आगे जाकर बच्चे भी होने होते हैं, जब बच्चे हो जाते हैं तो अब उसकी बेहतरीन तालीम और तरबियत का
जो वक्त होता है वो खासकर वही वक्त होता है जब वो माँ की गोद में वो बच्चा मौजूद होता है। अगर माँ का जो किरदार होगा वो सारे का सारा उस बच्चे पर डिपेंड करता है, फिर बच्चे पर सारे असरात पड़ते हैं। और इसमें एक बात फिर मेरे जहन में आ गई शाह साहब के अफतारी के वक्त अक्सर देखा जाता है कि खवातीन बेचारियाँ वो किचन के अंदर ही लगी होती हैं, काम काज कर रही होती हैं, लेकिन बाहर सारे लोग अफतारी कर रहे होते हैं। तो कई लोग उनको डांटते भी हैं खवातीन को कि आपको रोज़ा मकरूह हो रहा है। तो उस हवाले से मैं आपके सामने कुछ रवायात रखने की कोशिश करता हूँ, क्योंकि वक्त के दामन इतनी गुंजाइश नहीं है कि तफसीली गुफ्तगू की जा सके, लेकिन हमारी कोशिश है क्योंकि लाइव ट्रांसमिशन है, हज़ारों दुनिया हमें देख रही होती है, तो ताकि उनकी रहनुमाई हो सके और डांट डपट भी कम अज़ कम ख़त्म हो खत्म जाएगी। हो जाए। वो इस तरह है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अफ्तार के वाले से ताजील का हुक्म दिया है कि आप इसको वक्त पर अफ्तार करें, जब इसका वक्त हो जाए ऐन वक्त पर आप अफ्तार करें। लेकिन फिर भी जो लोग थोड़ा लेट अफ्तार करते हैं, थोड़ा सा लेट, तो उनके लिए मैं रवायत है आपके सामने रखता हूँ। बहुत सारे सहाबा कराम का ये भी मामूल देखने को मिला है, शाह साहब की मौजूदगी में बात कर रहा हूँ, कि वो माशाल्लाह नमाज फर्ज अदा करने के बाद जाकर रोज़ा अफ्तार किया करते थे, लेकिन वो भी तखीर के हुक्म में नहीं आता, वो भी ताजील के हुक्म में आता, क्योंकि नमाज में ज्यादा से ज्यादा 4 मिनट लग जाते हैं, इससे ज्यादा वक्त नहीं लगता। लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो अहदीस मुबारका अफ्तार के हवाले से हैं कि आप इसमें तजील करें, जल्दी करें, इसको लेट ना करें, तो इस ये बात क्यों कही गई, इस चीज को भी मैं आपके सामने रख देता हूँ। क्योंकि यहूदी जो मजहब है उनका भी अपनी मजहब में एक रोजा जरूर होता है, लेकिन उनका जो अफ्तार करने का तरीकाकार होता है उस रोजे को, हर मजहब है, हर मजहब का अपना अपना तरीकाकार है, इबादत का अपना अपना तरीकाकार है, लेकिन इस्लाम हमारी इस्लाम इज द कम्प्लीटेड कोड ऑफ लाइफ, इस्लाम एक मुकम्मल जाते हयात है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस हवाले से ये कहा कि यहूदी जो हैं वो आसमान पर सितारों को देख कर रोजा अफ्तार करते हैं, आपने उनकी मुखालिफत करनी है, आपने इसलिए रोजे को जल्दी अफ्तार करना है, आपने तारों को नहीं देखना बल्कि आपने वक्त को देख कर रोजे को अफ्तार कर लेना है। और जी खासकर फ़िलिस्तीन के वाले से भी हम बात ज़रूर कर लेंगे, ये देखें बड़ा जुल्म और सितम हो रहा है, रोज़ाना की बुनियाद पर वहाँ पर दर्जनों सैकड़ों बच्चों को मैं समझता हूँ माओं की गोदों को उजाड़ दिया जाता है, इसी तरह बेटियों के सुहाग को उजाड़ दिया जाता है, बच्चे हों, माएँ हों, बहनें हों, कुछ भी हो, हमारा ताल्लुक तो उनके साथ क्योंकि कलमे का है और हमेशा रहेगा। हम फकत दुआएं करने या जी ठीक है। अच्छा, प्रोड्यूसर साहब बता रहे हैं जी कि कल फलस्तीन के मुकाम पर अफ्तार के वक्त भी बमबारी की गई है, जहां पर दर्जनों लोग, सैकड़ों लोग वहां पर जाम शहादत नोश कर गए, लेकिन दिल खून के आंसू होते हैं, हम कर कुछ नहीं सकते, अगर हमारे पास कुछ अख्तियार हो, लेकिन कम से कम कुछ भी नहीं है। ईमान के जो दर्जात बयान किए गए, आप अगर पहले उसको तलवार के साथ रोके नहीं रोक सकते, हाथ के साथ रोक लिए ये भी नहीं कर सकते, कम से कम और कुछ नहीं है, तो दिल में तो बुरा जाने ना, तो लोग उनके साथ कभी मुआवन ना बने, खासकर हमारे जो लोग PSL बड़े शौक के साथ देखते हैं, तो उसमें KFC का बड़ा किरदार है, और मैं समझता हूँ कि उनके दिलों पर, उनकी जानों के ऊपर तलवारें चलती होगी जब हम इस तरह देख रहे होंगे, लेकिन लोग कह रहे होंगे कि ये मजहब कार्ड खेलते हैं, मजहब कार्ड नहीं है, हमारा खूनी रिश्ता है, हमारा इस्लाम का रिश्ता है, हम किस तरह उन लोगों को भूल सकते हैं, और जो लोग इन चीज़ों में शामिल हों किस तरह उनका साथ दे सकते हैं। बहरहाल अल्लाह करीम से दुआ है कि वो हमें सिराते मुस्तकीम पर चलने की तौफीक अता फरमाए। दिल क्योंकि खून के आंसू हमेशा इस तरह रोता ही है, चाहे वो कश्मीर का मामला हो या फलस्तीन का मामला हो, अल्लाह सब पर खास फजल व करम फरमाए। और खासकर मैं लोगों से भी ये रिक्वेस्ट करूंगा, क्योंकि रमजान मुबारक जब आप रोज़ा अफ्तार कर रहे हो तो कबूलियत के लम्हात होते हैं, वैसे भी मैं समझता हूँ जब बंदा रोजे की हालत में तो हर वक्त कबूलियत ही होते हैं, तो उस वक्त आप ज़रूर अपने फलस्तीनी भाइयों को दुआ में याद रखे, अल्लाह करीम उनके हाल पर, तमाम उम्मत मुसलमा पर खास फजलो करम फरमाए। अच्छा शाह साहब, आखिर पर आप क्या पैगाम रमजान देना चाहेंगे? मैं यही पैगाम देना चाहूँगा कि रमजान में बहुत सारे लोगों की बख्शिश और मफरत होती है। बेशक आगा करीम ने फरमाया कि पहला अशरा रहमत का है, बेशक दूसरा अशरा मफरत का है, और तीसरा अशरा है इतको मिनन नार, जहन्नम से आजादी का है। बेशक, लेकिन एक बात वैदरमान भाई मैं यहाँ पे अर्ज करना चाहूँगा, आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि चार लोग ऐसे हैं जिनकी रमजान में बख्शिश नहीं, रमजान में भी नहीं होती बल्कि लैलतुल कदर में भी नहीं, लैलतुल कदर में जो कि हजार महीनों से अफसल। वो चार कौन से लोग हैं? उनमें से पहले पहला जो है वो शराबी, मुस्तकिल शराब पीने वाला, तो उसकी ना कोई इबादत, ना कोई दुआ, ना उसकी बख्शिश हो सकती।
मुस्तकिल शाह साहब अगर ना भी पिए, वैसे भी आराम चीज है, अगर हराम बंदा एक मरतबा अगर पी ले पी ले वो हराम हराम तो है, फिर कहते हैं 40 दिन तक इबादत भी कबूल नहीं इबादत होती, भी रमजान कबूल है नहीं भी होती। 30 दिन के, समझे उसका रमजान और भी लिया इसी हो। तरह दूसरा वालदेन का नफरमान, अल्लाह उसकी बख्शिश नहीं होती जितना वो बड़ा इबादत गुजार के होना। शाह साहब इसमें ये चीज़ में ऐड करना जरूर चाहूंगा कि अक्सर लोग जो है अपनी बीवियों की वजह से वालदेन के साथ लड़ पड़ते हैं, तो वालदेन का बहुत बड़ा मकाम है। बेशक आपकी जो बीवी है आपकी बच्चों की जन्नत जरूर है, लेकिन आपकी जो हकीकी जन्नत है आप उसको भी ना भूलें। अपने वालदेन का एहतराम किसी भी सूरत ना छोड़ें, और रमजान मुबारक में भी ऐसे लोगों की बख्शिश नहीं होती। और ये बड़ी इबरतनाक बात यह है कि जो वालदेन का नाफरमान होता है उसको दुनिया में भी जलील और रसवाई के सामने करना पड़ता है, और बरोज़ माशर भी यही सिलसिला होता है। बिल्कुल इसी तरह। और तीसरा वो जो कातिरेम हो, रिश्तेदारों से ताल्लुक तोड़ने वाला हो, हर वक्त झगड़ा करने वाला हो, उससे भी बख्शिश नहीं होती। आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारक है, मुख्तसर अनार्ज करूँगा, वक्त इजाज़त नहीं देता, कि मजमा अगर हज़ार लाखों का क्यों ना हो, कातिरेम उस मजमे में आ जाए और वहाँ पर दुआ की जाए। मफहूम हदीस है कि उसकी नहुसत की वजह से, कातिरेम की नहुसत की वजह से सारे अहबाब की दुआ अल्लाह की बारगाह में कबूल नहीं होती। अल्लाह अल्लाह। और तीसरी जो चौथा वो शख्स है जो कीना बुक्स करता हो, उसकी भी बख्शिश, हसद करता हो, उसकी भी बख्शिश रमज़ान में नहीं होती। मैं यही अर्ज करना चाहूँगा शुमाल न्यूज़ के चैनल के तवसल से कि खुदा रा कि आप इन बातों से, इन अशिया से, और जो बातें आका अली सलातुस्सलाम ने हुक्म फरमाई हैं, इनसे बचने की कोशिश करें कि जिनसे तुम्हारी बख्शिश और मगफरत की जो है ना वहाँ पे आकर रुकावट बन जाती हैं। इसलिए मैं तमाम लिसनर्स से, तमाम चाहने वालों से, तमाम दिल के टुकड़ों से गुजारिश करूँगा कि ज़्यादा से ज़्यादा इबादत करें, क़ियामुल लैल करें, और रात को नमाज तरावी पढ़ें, नमाज तहज्जुद पढ़ें, नमाज अवबीन पढ़ें, नमाज इशराक पढ़ें, बाकी नवाफल पढ़ें, क्योंकि आकर इस्लाम का मफहूम है। साथ साथ अकुकुल इबाद का बड़ा ख्याल रखना चाहिए, अकुकुल इबाद का ख्याल रखें। उसमें मैं यही ऐड करना चाहूँगा ये बात कि आपके पड़ोस में अगर कोई पड़ोस में कोई भूखा रात को सो रहा है, तुम्हारी इबादत गान चली जाएगी। उसका ख्याल रखना, उसके घर में अफतारी भेजना, उसकी खुशियों में शरीक होना, किसी यतीम के सर पर हाथ रखना, ज़कात अतियात और फितराने उनके घरों में भेजना, उनको उनकी खुशियों में अपने आप को शरीक करना। इसलिए क्योंकि ये महीना बड़ी रहमतों वाला है, ये महीना बड़ी बरकतों वाला है, ये महीना बड़ी बख्शिश वाला है, ये महीना सब्र का महीना है, ये महीना भलाई का महीना है। भलाई इसी को कहते हैं कि किसी गरीब के साथ बंदा तामन कर ले, किसी मस्कीन के साथ उसके दस्त रमजान में भी ख्याल रखना चाहिए, इसके अलावा रमजान के अलावा भी 11 महीने। ये रमजान तो वैसे प्रैक्टिकल के तौर पर अल्लाह ताला ने अपने प्यारे हबीब लबीब की उम्मत को अता किया है, लेकिन 11 महीने इस महीने के तवसल से, जिस तरह इसमें इबादत करते हैं तो 11 महीनों में भी इस तरह इबादत करेगा तो तभी उसकी बख्शिश और मफरत और अपना नजात का जरिया बनेगा। बेशक, बहुत शुक्रिया शाह साहब, अल्लाह आपको सलामत रखे। करते हैं फिर चलते हैं गुल मुस्तफाई साहब की तरफ। तो इंशाल्लाह सबसे पहले शबीर अवान हमारे साथ मौजूद हैं, कहते हैं अस्सलाम वालेकुम जी शबीर भाई, उम्मीद करते हैं आप भी ठीक होंगे। मोहम्मद सदाकत DX मौजूद हैं, कहते हैं अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। और मोहम्मद सदाकत कह रहे हैं जी लाइव कॉल हो सकती है क्या सवाल पूछने के लिए? बिल्कुल जी कॉल हो सकती है, स्क्रीन पे दिए हुए नंबर पर आप रब्ता कर सकते हैं, और व्हाट्सएप के जरिए भी आप वॉइस मैसेज के जरिए लिख कर भी आप सवाल कर सकते हैं, आपके सवाल का जवाब दिया जाएगा। और इस हवाले से मैं प्रोग्राम के अख्ताम पर बात करता हूँ, क्योंकि प्रोग्राम का वक्त बिल्कुल एंड पर पहुंच चुका है। प्रोड्यूसर साहब बार बार मुझे कह भी रहे हैं, आज ईशान गुल मुस्तफाई साहब की जानिब चलते हैं और खूबसूरत कलाम सुनते हैं और फिर प्रोग्राम का अख्ताम करते हैं जी। दिल बेचैन नु चैन दी लोड़े, आए, दिल बेचैन नु चैन दी लोड़े, सानू मीम ते ऐन दिलोड़े, दिल बेचैन नु चैन दिलोड़े, दिल बेचैन नु चैन दिलोड़े, सानू मीम ते ऐन दिलोड़े, दिल बेचैन नु
चैन दिलोड़े आए हाय हशर दियाड़े नबिया कहना हशर दियाड़े नबिया कहना कि अज शाए सकल दौड़े अज शाए सकल दिलोड़े सानू मीम तैन दिलोड़े दिल बे चैन नू चैन दिलोड़े। और बहुत ही खूबसूरत शेर है, समाप्त करें। जन्नत तेनू जान दियांगे जन्नत तेनू जान दियांगे। पर ठहर जा। वाह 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 क्या बात। बस हैदर जैसे दिलोड़े बस हैदर दे सैन दिलोड़े सानू मीम तैन दिलोड़े दिल बे चैन नू चैन दिलोड़े। क्या बात है क्या बात है। और तैनू होड़े यजीद मुबारक तैनू होड़े यजीद मुबारक तैनू होड़े यजीद मुबारक पर सानू हसन हुसैन दिलोड़े सानू हसन हुसैन दिलोड़े। मैनू कसम कुरान मजीद दिए सानू हसन हुसैन दिलोड़े सानू हसन दिलोड़े। कोई किसे दे नाल कोई किसे दे नाल पर सानू हसन हुसैन दिलोड़े सानू हसन हुसैन दिलोड़े सानू मीम तैन दिलोड़े दिल बे चैन नू चैन दिलोड़े। और तैनू होने यजीद मुबारक तैनू होने यजीद मुबारक पर सानू हसन हुसैन दिलोड़े सानू हसन हुसैन दिलोड़े सानू मीम तैन दिलोड़े दिल बे चैन नू चैन दिलोड़े सानू मीम तैन दिलोड़े। माशाल्लाह जी जज़ाकअल्लाह बहुत शुक्रिया ज़ीशान गुल मुस्तफ़ा साहब अल्लाह आपको सलामत रखे और आपकी आवाज़ में मज़ीद बरकतें अता फरमाए। नाज़रीन हमारे साथ कुछ लोग मज़ीद शामिल हुए हैं। मोहम्मद सलीम हमारे साथ मौजूद हैं, कहते हैं अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अली जदून हमारे साथ मौजूद हैं, कहते हैं माशाल्लाह जज़ाकअल्लाह जी बहुत बहुत शुक्रिया। और कह रहे हैं अली जदून, कह रहे हैं क्या बात है जी ज़बरदस्त जी बहुत शुक्रिया। रमज़ान मुबारक की ट्रांसमिशन का सिलसिला इसी तरह हमारा जारी रहेगा। नाज़रीन सामीन, आपको पता है कि आज 8 रमज़ान मुबारक था, इसके अलावा भी हमारे प्रोग्राम का सिलसिला इसी तरह बदस्तूर जारी रहेगा। और जितने लोग हैं आप सवालात कमेंट सेक्शन में ज़रूर कर सकते हैं, और इसके अलावा आप कमेंट सेक्शन में भी ज़रूर सवालात कर सकते हैं, और इसके अलावा आप अपनी फरमाइश भी ज़रूर कह सकते हैं। इंशाल्लाह आपकी फरमाइश को आपकी ख्वाहिश को इंशाल्लाह भरपूर अंदाज में पूरा करने की कोशिश करेंगे। और नाज़रीन सामीन, क्योंकि रमज़ान मुबारक का वक्त बिल्कुल आपको पता है कि अभी नमाज असर का वक्त भी करीब करीब होने को है, और
और फिर उसी तरह फिर आपको पता है रोज़ा अफ्तार हो जाते हैं, अफ्तारी के वक्त दुआएं कबूल होती हैं। तो हमारा ये पैगाम है, इस पैगाम को अपने जहन में ज़रूर रखें, वो ये है कि अपने घरों में इर्द गिर्द पड़ोस में ज़रूर देखा करें, और ख़ास तौर पर जिस तरह शाह साहब ने बात की फितराने के हवाले से, तो हम क्यों आखिरी दिन का इंतज़ार करें, ईद की फजर ईद की नमाज से कम लोग जो है फितराना अदा करने की कोशिश करते हैं। ठीक है, हम तीन आपसे सौ ये रिक्वेस्ट भी ज़रूर करेंगे कि आपके रिश्तेदार वगैरह जो लोग होते हैं, अगर आप उनको फितराना देना चाहते हैं, क्यों आप ईद का इंतजार करते हैं ऐसे मौके पर आप दें? अगर आप ऐसे मौके पर देंगे तो मेरे ख्याल से उनका रमजान मुबारक की बेहतरीन अंदाज में गुजर जाएगा। तो नाज़रीन सामने रमजान ट्रांसमिशन का इख्तिताम हो जाता है, वक्त मुकम्मल हो जाता है, तो इंशाल्लाह कल फिर आपसे होगी मुलाकात नए मेहमानों के साथ, नए मेजबानों के साथ। और साथ ही साथ हम आपको ये भी बताएं कि शुमाल एचटी न्यूज की जानिब से यहाँ पर नात के वाले से भी इंशाल्लाह बहुत जल्द कंपटीशन करने जा रहे हैं, और उसमें हजारा भर के बल्कि इब्तबाद और इंशाल्लाह साथ मनसरा या हरिपुर इस तरह किसी एक जिले को साथ हम लेंगे। तो इंशाल्लाह जो भी इब्तबाद के नातखान होंगे, सनाखान मुस्तफ़ा होंगे, उनको हम अपने प्रोग्राम का बनाएंगे हिस्सा, और इंशाल्लाह उनके लिए हमने क्या कुछ मजीद करने वो भी आपके साथ साथ हम शेयर करते रहेंगे। तो हमारे साथ साथ मौजूद रहें, इंशाल्लाह फिर होगी आपसे मुलाकात। अल्लाह करीम हम सब का हामी नासिर हो। मैं आखिर पर फिर एक मरतबा सैयद अजमत हुसैन शाह साहब आपका, जिशान गुल मुस्तफाई साहब आपका, और मलक फ़याज़ साहब आपका मैं शुक्रिया अदा करता हूँ। अल्लाह सब पर खास फजल करम फरमाए। वो आखिर दावाना अनिलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। करम है करम है।